गणेश घाट नंबर 24। ये नवंबर से मार्च तक रहते हैं, नवंबर टू मार्च। ठीक है। और ये नवंबर में आ जाते हैं सारे के सारे, 14-15 तारीख तक आ जाते हैं सारे पक्षी। और 4-5 महीने के लिए यहाँ पर घाटों के पास रहते हैं। उनको नमकीन सुबह शाम 5-5 हज़ार रुपये की डाली जाती है। हाँ। इससे इनका पेट भर जाता है, खाते हैं। और बाहर से फोटोग्राफर वो शूट करने के लिए भी आते हैं। उनको खास जगह मिल जाती है पक्षी की वजह से, यहाँ पे शूट हो जाएगा। और ये दोनों तरफ लोकेशन भी अच्छा है। हाँ। फिल्म भी शूट हो जाती है यहाँ पर, डॉक्यूमेंट्री बना। केजरीवाल की सरकार जो आई है ना, दिल्ली गवर्नमेंट की, इसने बहुत कुछ घाटों के लिए करा है। आरती घाट भी बनाया है, पीछे बस अड्डे के पीछे आरती घाट बना हुआ है। यमुना जी की आरती होती है डेली शाम को। अच्छा। 5 पंडित आरती करते हैं वहाँ पर। यमुना आरती स्थल है वहाँ पर, पीछे मोनेस्ट्री के पास। वहाँ यहाँ घाट बना हुआ है, आरती होती है डेली? हाँ, डेली 7:30 बजे आरती होती है। 5 पंडित करते हैं। मैं एक दिन गया भी था देखने के लिए वहाँ, मुझे अपनी आंखों से देखा भी है मैंने। और यमुना के अंदर जो पहले कूड़ा कचरा गंदे लोग डाल देते थे, गंदी चीज़ें, वो डालना बिल्कुल बंद हो चुका है। ये हमारी माँ है, ये हमारी माता है। मैं तो उसको सुबह तो प्रणाम भी करता हूँ, छींटे मारता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ उसको। हाँ, दाल और के आ जाते हैं यहाँ पर। जो मूर्ति विसर्जन में आ जाते थे, गणपति की विसर्जन जो होता था, अब तो बंदी हो गई जमुना पे। मगर मैं तो कहता हूँ गणपति विसर्जन भी बंदी, लोगों की आस्था को बहुत ठोस पहुँची है। बननी होनी चाहिए, केमिकल की चीज़ें बंद कर दो। बाकी आटे के गणपति बना लो, चीनी के गणपति बना लो, कुछ भी करके मतलब केमिकल का नहीं होना चाहिए, जिससे लोग की धार्मिक आस्था चलती रहे, पूजा पाठ हमारे घाट पर चलता रहे। तो याद रहे, जब आप यहाँ आएँ तो मेट्रो से आएँ, किसी दोस्त के साथ या कंपनी के साथ आएँ, एंड फोटोज़ के लिए अच्छा कैमरा साथ लाएँ। इट इज़ टोटली इंस्टाग्रामेबल। मैं तो कहता हूँ यहाँ पे जो कूड़ा कचरा जो घर का है ना, वो लेके ना आए। बाकी पूजा पाठ का सामान जो इसमें डलने लायक है, जैसे कि बहुत से एस्ट्रोलॉजर बताते हैं कि चलते पानी में कोयले विसर्जन करो शनि की शांति के लिए। तो लोग उपाय वाले भी है, तो उससे हमारा काम चलता रहता है थोड़ा बहुत, और लोगों के काम भी बनते हैं। अब न किसी से डरना है, संग जीना मरना है, बाहों में आ जाना, धड़कन में खो जाना। ये है गणेश, इनको आप यमुना के घाट नंबर 24 पे पा सकते हैं। बहुत सारे घाट हैं, बहुत सारे लोग होंगे, बट हम दूसरी बार ही आए हैं। एंड आई हैव मेट हिम बिकॉज मतलब वो कहते हैं ना, लॉन्ग ड्राइव पे कंपनी सही होनी चाहिए। तो ये और ये पक्षी, इट मेक्स अ परफेक्ट सेंस। सिस्टर्स कॉर्नर से मैं हूं दिव्या और ये है निकीता।